बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। मैं हूं मोहम्मद इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल खुशाब सीलिंग पॉइंट। तो फ्रेंड्स, आज का डिज़ाइन आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। इस मार्क करना है तो इसमें 7 बॉक्स बने हुए हैं, ठीक है। तो इसको कैसे मार्क करना है, आपने सबसे पहले ले लेना है सेंटर लेने के बाद आपने 60-60 सेंटी के बॉक्स आप बना लें, यानी कि आपने जगह के हिसाब से चलना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं 60 सेंटी जो है वो रख लेता हूँ, ठीक है। ये हम चारों तरफ ये 60-60 सेंटी लगा लेते हैं। तो ये लगा के अब हम क्या करेंगे कि हम ये इस तरह नील डोरी से ये लंबी लाइन लगा लेंगे, ठीक है, इस साइड से भी और फिर इस साइड से भी, क्योंकि इसमें हमारी गली भी आनी है ना, एक एक गली भी आ रही है। तो ये बराबर रख करके यहाँ तक इस तरह लगा लेंगे और फिर इस साइड से भी इसी तरह, ठीक है। यहाँ पे बराबर करके और इस साइड से भी इसी तरह। तो इससे रिलेटेड एक और डिज़ाइन मार्क किया हुआ है, वो इससे थोड़ा जो है लंबा चौड़ा है, ठीक है। तो अब हमने क्या करना है, गली वाले निशान लगाने हैं। तो जितनी गली रखनी हो, यानी कि 10 इंची रखें, 1 फीट रखें, उस हिसाब से आप इसके निशान लगा लें। ये देखिए, बाहर की तरफ इस तरह आपने निशान लगा लेने हैं और फिर आपने, ठीक हो गया। अब दूसरी साइड से भी इसी तरह हम निशान लगा लेंगे। तो कोई भी डिज़ाइन हो तो मैं उसे जो है बिल्कुल आसान करता हूँ, कोशिश होती है कि वो आसानी से बन जाए। तो आगे आपने गौर करना है, आगे हम क्या करेंगे, आगे हम यहाँ पे फर्मा फिक्स करेंगे और यहाँ तक लगा देंगे, ठीक हो गया। और अब इस जगह पे आ जाएंगे, ठीक है, इस जगह पे आके इस साइड पे लगा देंगे, ठीक है। और अब इस जगह पे आएंगे यहाँ तक और फिर यहाँ तक, ठीक है। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिए। तो अब हमारे यहाँ पे एक बॉक्स रह गया और यहाँ पे इसको हमने मुकम्मल करना है। तो इस जगह से लंबाई वाली पमैश यहाँ पे लगा देते हैं, ठीक है, ये हो गई। और अब साइड वाली पमैश जो है वो हमने चेक कर लेनी है। तो वो अब हम यहाँ पे लगा देंगे। तो अब इस साइड पे लगाते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे बराबर भी लगा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। तो अब आपने थोड़ा सा इंतज़ार करना है और साथ रहना है। मैं इसे मोटा करूँगा आपको, तब आवाज़ आएगा हमारा डिज़ाइन। तो इधर जो बॉक्स हैं उनकी हम मार्किंग कर लेंगे और गली हमारी जो है वो बच जाएगी। तो फालतू निशान जो है वो ख़त्म करते हैं। ये था आज का डिज़ाइन जो कि कंप्लीट हो चुका है। ये देखें, 7 बॉक्स बन गए हैं, ठीक है। सेंटर से हमने शुरू किया था, 1 2 3 4 5 6 7। तो ये इसमें
गली वाज़ह हो रही है। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। इस वक्त के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।